अंतरिक्ष पूरी तरह शांत नहीं है, वो एक गहरी भारी गूंज से भरा हुआ है। नासा के स्पेस टेलीस्कोप ने कॉस्मिक बैकग्राउंड रेडिएशन की ऐसी साउंड वेव्स रिकॉर्ड की जो बिग बैंग के कुछ समय बाद पैदा हुई थी। समस्या ये है कि इन तरंगों की आवृत्ति इतनी कम है कि मनुष्य उन्हें सुन ही नहीं सकता। एक तरंग को पूरा होने में कई साल लग जाते हैं। अगर इंसान ये आवाज सुन पाए तो ब्रह्मांड एक भारी डरावनी धड़कन जैसा लगता, जैसे कोई विशाल दिल लगातार धड़क रहा हो।